आज हम फिर से वीकेंड का गेम प्ले बनाते हैं। अभी मैं डायरेक्ट प्लेन में से जब कूदेंगे तब मैं स्टार्ट करूंगा। अभी मैं गेम पोस्ट कर रहा हूँ। तो ठीक है गाइस, अब हम कूद गए हैं। और गाइस हम कूद गए। और गाइस आपको लग रहा होगा कि ये मेरा बटन जो है शूट करने के और वो स्कोप वाला वो नीचे क्यों है, क्योंकि अभी मेरी जॉयस्टिक टूट गई है। क्योंकि मैं पबजी खेल रहा था तो मेरा फ़ोन गिरा तो जॉयस्टिक टूट गई है। इसीलिए जॉयस्टिक के बिना इतना बराबर तो खेल नहीं सकता, फिर भी ट्राई करता हूँ। और ठीक है गाइस, हम अब सेफ जोन की तरफ जा रहे हैं। गाइस शायद से वो सामने बाइक है, देखते हैं। हाँ बाइक ही है, उसको ले लेते हैं। और गाइस शायद से यहाँ पे एनिमी आए। ठीक है, अब इसके पीछे बैठ जाते हैं। और गाइस कोई एनिमी नहीं था, ये 3 नंबर ही मार रहा था। और गाइस ये 3 नंबर पागल हो गए, 2 टायर तोड़ दिए और बाद में बाइक चलाने की सोच रहा है। यार मुझे नहीं जाना इन पागलों के साथ। कल तक तो ये पहुंच जाएगा गाइस सेफ जोन में, पक्का कल तक तो ये पहुंच ही जाएगा। आओ जाओ बोलिए। और गाइस इतने सारे सिर्फ अलाइव में 57 है और मैंने एक भी किल नहीं किया है और मुझे दिखे भी नहीं एक भी दुश्मन। गाइस ये देखो उस साइड है, उड़ा देते हैं। उसमें क्या है, मुझे दिख तो नहीं रहा है। इस साइड है, ये रहा। गाइस मेरे पास स्कोप नहीं है ना, इसलिए। इसको कौन मार रहा है अभी? और भी कोई एनिमी है क्या? शायद से मेरी टीम वाले नहीं मारा होगा उनको। चोर, गली गली में शोर है, ये 2 नंबर चोर है। गाइस स्कोप तो है नहीं इसके पास, बेकार इंसान। और गाइस और भी एनिमी है, इस साइड बता रहा है। तो इसने भी मार दिया है। तो ठीक है गाइस, हमारी वो बाइक लेके स्नोकी चलता है। और गाइस अभी वो रेड जोन है तो हम इस घर में चले जाते हैं। यो भाई कितने नंबर का चश्मा है? लगता है नाराज हो गया। और गाइस यहाँ पे शायद से एनिमी है कि मुझे अभी शूटिंग की आवाज आई है, देखते हैं। ये भैया भागो यार। गाइस सॉरी, गलती से गेम से बाहर निकल गया। और गाइस यहाँ पर शायद से एनिमी दिखा रहा है, देखते हैं। और मैं मिसाइल से मर ना जाऊँ शायद से। नहीं अब तो चला गया।
और गाइस मुझे अभी अपने कार लेके सेफ जोन की तरफ जाना पड़ेगा। और शायद से मुझे अकेले ही जाना पड़ेगा क्योंकि ये 2 नंबर तो आ ही नहीं रहा है। अल्लाह भाई बैठना यार, अभी सेफ जोन छोटा हो रहा है। इसको एनिमी को मारना है अभी। क्या करे, मैं तो अकेले ही चला जाऊंगा अब। ठीक है, बहुत भाव खा रहा है। गाइस कार आई, भागो पसंदी, भागो रे। हमें 100 मिल के पुलिस भी नहीं पकड़ गई, तुम तो क्या हो। गाइस ठीक है, अब अंदर चला जाता है। इधर तो मेरे पास स्कोप नहीं है, वरना तो इसको उड़ा देता। गाइस मुझे पहले अचानक लगा कि ये एनिमी है, ये तो कोई फोटो के फ्रेम है। भाग गए गुंडे? नहीं, मैप में तो दिखा रहा है ये रहे। पर शायद सब नहीं आएंगे, ये गए। मेरी कार कौन ले गया? सारे चोर है सारे। मैं रुक, चोर। ठीक है, अब चल। वो चोर नहीं है, हाँ? वो तो मेरी बाइक चुराई थी इसलिए वो चोर है। गाइस अब से हम दोनों ही बचा है। और भाई ड्रॉप लूटने मत जाना प्लीज, क्योंकि ड्रॉप के आगे बहुत दुश्मन होते हैं और हम दो ही है सिर्फ। भाई पहले सेफ जोन के अंदर तो चला जा। और गाइस कितने अभी अलाइव में सिर्फ 17 ही जन है और मेरे पास एक स्कोप भी नहीं है। वाह। और गाइस शायद से यहाँ पे एनिमी है, देखते हैं अब। गाइस वहाँ पे बता रहा है मेरे पास स्कोप नहीं है, कैसे मारूं। ठीक है, पहले अंदर चला जाता हूँ स्कोप लेना। ये स्कोप तो मिला तो सही। अभी तक गाइस मुझे सिर्फ रेड डॉट मिला है, वो तो स्कोप अच्छा नहीं है, फिर भी अब क्या करें। पर गाइस मुझे अभी कोई एनिमी तो नहीं दिख रहा है। गाइस अभी भी मैंने एक भी किल नहीं किया है। ऐसा ना हो चिकन डिनर होने के बाद मेरा 0 किल हो। एक को तो मार के रहूंगा। इस साइड बता तो रहा है पर दिख ही नहीं रहा। और गाइस एनिमी हमारे करीब ही है और ये फायरिंग भी कर रहा है। इस साइड होंगे शायद से, मुझे तो दिख नहीं रहा है किसको फायर कर रहा है। ये रहा दिख रहा है गाइस।
गाइस गोलियों की कोई कमी नहीं है। गाइस इसने मेरा केन छीन लिया, अब क्या करें। चिकन डिनर होने के बाद भी एक भी किल ना हो, ऐसा हो तो क्या करेंगे। मुझे तो एक किल करने दे। वैसे इसका हेलमेट बहुत अच्छा है, मुझे ग्रेनेड भी नहीं है, वरना इसको उड़ा के ले लेता। गाइस मस्ती कर रहा हूँ। आप किसी स्क्वाड मेंबर के साथ ऐसा मत करना कि ग्रेनेड फेंक के मार के सब लूट लिया। और गाइस हम सेंटर में ही हैं। गाइस ये दूसरा एनिमी है, ये नहीं, वहाँ पे ये मैप में बता रहा है। ये रही है गाइस, 7 स्क्वाड है। ये किसको मार रहा है। गाइस इसका टायर पंचर कर देता हूँ। ऐसा ना हो कि एनिमी हमें पीछे से आके मार दे। मैं यहाँ पे रहता हूँ। ठीक है गाइस, मैं झुका है यहाँ पे। और गाइस शायद से चिकन डिनर हो सकता है, क्योंकि अभी सिर्फ अलाइव 8 है और हम 2 तो है, इसीलिए 6 है अलाइव। हम दोनों को माइनस करते हुए चिकन डिनर में 0 किल। तो गाइस ये पता नहीं ये किसको गोलियां मार रहा है। और गाइस ये सामने चला गया, पता नहीं क्यों चला गया है। और गाइस अभी भी कोई नहीं मरा है, 8 अलाइव है। और गाइस ये मैप में किसी का फुटप्रिंट बता रहा है, देखते हैं किसका है। और गाइस अभी दो फुटप्रिंट बता रहे हैं। और गाइस अभी भी अलाइव बैठे हैं, कोई मर ही नहीं रहा है। वाह सनम रे, क्या पोज मारा है। गाइस 2 एनिमीज अंदर आ गए हैं। और गाइस मार दिया है दोनों को। और गाइस मैं हिल ले लेता हूँ। हाँ गाइस चिकन डिनर हो तो एक किल तो मुझे मिलेगा ही। हाँ गाइस, हाँ स्कोप तो मिल गया मुझको। UMP9 भी है, रख का बॉक्स पे ले लेता हूँ, 3 है। और गाइस अभी सिर्फ 6 जन अलाइव है और हम 2, इसलिए 4 जन सिर्फ बचे हैं। और गाइस यहाँ पे दिखा रहा है मैप में एनिमीज। पता नहीं कहाँ पे। अभी तो गाइस सिर्फ 5 अलाइव और हम 2 इज इक्वल टू 3 बचे हैं सिर्फ एनिमी। गाइस चिकन डिनर तो करके ही रहेंगे। 6 स्कोप भी है गाइस तो। और गाइस यहाँ पे शायद से एक एनिमी है, अभी दिखा था जरूर पर भाग गया। गाइस अब सिर्फ 2 ही है, मीन्स हम 4 अलाइव और 2 हम 2, इसलिए अब सबके भाग में एक एक किल आएगा। तो अब चलते हैं जल्दी सेफ जोन की तरफ, चलो। तो गाइस हमारी बाइक शायद से पता नहीं इसने किसको गोलियां मारी।
देखते हैं, चलो अभी फटाफट जाना पड़ेगा। और गाइस यहाँ पे एनिमी बता रहा है, इसीलिए हम अलग अलग रहते हैं क्योंकि एक साथ में दोनों मारे जाएंगे। ठीक है गाइस, अब सेफ जोन के तो नजदीक है, इसलिए कोई चिंता नहीं। गाइस सिर्फ एक ही एनिमी बचा है, चिकन डिनर होके ही रहेगा शायद से।